आप चिड़िया को देखो, सवेरे सूरज उगते ही उसका खाना शुरू हो जाता है और भरपेट खाती है। गाय को देखो, सुबह उठते ही सूरज जैसे ही निकलेगा गाय का खाना शुरू हो जाएगा, भैंस का खाना शुरू हो जाएगा। बकरी, बकरे, भेड़, गधा, घोड़ा सब सुबह उठते ही खाना खाना शुरू करेंगे और पेट भर के खाएंगे। आप सांप को देखो, बिच्छू को देखो, कीड़ी को देखो, चींटी को देखो, सब जानवर, सब जीव जंतु, ये सबका भोजन करने का समय सवेरे सूर्योदय का ही है। सूर्योदय के साथ ही ये सब भोजन करते हैं, इसलिए ये हमसे ज्यादा स्वस्थ रहते हैं।